दोस्तों ये है सैमसंग का A13 जो कि A12 का अपडेटेड वर्जन है और इसके अंदर साइड फिंगरप्रिंट माउंटर दे दिया है और काफ़ी अच्छा सेट भी है और इसकी प्लास्टिक बॉडी भी दे दी है और इसके अंदर एक्जोनोस 850 का प्रोसेसर भी दे दिया गया। अभी के टाइम में ये काफ़ी स्मूथ चल रहा है, TFT की डिस्प्ले है और काफ़ी अच्छा फास्ट चार्जर भी दे दिया 25 वोल्ट का। तो अभी के टाइम में तो बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। मैंने इसको चला के देखा, कैमरा भी अच्छा 50 मेगापिक्सल का। लेकिन हम इसका जल्दी कस्टमर रिव्यू करेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।